छत्तीसगढ़ के राज्यपाल रामेन डेका ने बिलासपुर ट्रेन हादसे में जताया दुख। बिलासपुर जिले के लाल खदान के निकट हुए रेल हादसे में कई लोगों की मृत्यु हो जाने की घटना हृदय विदारक है। ईश्वर मृत आत्माओं को शांति एवं शोक संतप्त परिजनों को इस कठिन परिस्थिति में संबल प्रदान करे। ओम शांति। घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना की।